वेलकम बैक डियर स्टूडेंट्स। हमारा टाइपिंग टेस्ट जारी है। जी बेटा आप अपना तारफ़ करवा दें। मेरा नाम आयशा है और मेरा टेस्ट होम लो का है। होम लो का पहला टेस्ट है। बेटा एक क्वेश्चन आपसे पूछना है। आप हमें ये बता दें कि माउस को किसने इन्वेंट किया है। डगलस एंगलबर्ट ने। डॉगलस एंगलबर्ट। शाबाश, ठीक है, थैंक यू बेटा। स्टार्ट करें। यस बेटा, स्कोर है 44। जी। यस जी 44। बेटा इस हिसाब से 40 से ऊपर और 50 से कम स्कोर है तो आपको 25 में से 20 नंबर दिए जा रहे हैं। थैंक यू, थैंक यू।